अगर सिर्फ ताकत से जीत मिलती तो हाथी जंगल का राजा होता, शेर नहीं। अगर सिर्फ पढ़ाई से अमीरी आती तो लाइब्रेरी का चौकीदार सबसे अमीर आदमी होता। अगर सिर्फ उम्र से समझदारी आती तो पेड़ों को सबसे ज्यादा ज्ञान होता। लेकिन असलियत कुछ और है। जिंदगी में जीतने के लिए सिर्फ एक चीज चाहिए, सही माइंडसेट। हालात नहीं, तुम्हारा नजरिया तय करता है तुम हारोगे या जीतोगे। जो भी हो, कभी खुद को कमजोर मत समझो। इस दुनिया में किसी का कुछ भी नहीं रुका तो तुम्हारी सफलता क्यों रुकेगी। समय बदलता है और जो खुद को बदलना सीख लेता है वही आगे बढ़ता है। अब फैसला तुम्हारा है, बहाने बनाओगे या इतिहास फॉलो करो। जिंदगी में तुम्हें बहुत आगे ले जाऊंगा।